नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको टाइपिंग टेस्ट देके दिखाऊंगा। काफ़ी लोगों के कमेंट आए थे कि इंग्लिश की एक बार टाइपिंग टेस्ट देके कि कैसे आता है एग्ज़ाम में। तो आपको मैं मेरी टाइपिंग टेस्ट पे आपको एक टाइपिंग टेस्ट देके दिखा रहा हूँ कि कैसे टाइपिंग टेस्ट का वहाँ पे विंडो आता है या कैसे वहाँ पे ओपन होती है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप आइए। मेरी टाइपिंग बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है। इंग्लिश में आके 5 मिनट के पैरा को आप सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई भी। ओके, सपोज हमने पैरा 4 को चूज कर लिया। हम्म, थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, देखिए ओपन हो रहा है। यहाँ पे हमारा टाइमिंग जो होगा वो 5 मिनट का होगा, ठीक है। तो अब हम शुरू करते हैं। जब तक आप कोई भी की को प्रेस नहीं करेंगे तब तक आपका टाइमिंग स्टार्ट नहीं होगा, ठीक है। तो दोस्तों, अपने आप को अच्छे से कंफर्ट कर लें, एक गहरी लंबी सांस ले लें और अपने दोनों हाथों पर पोस्चर को एकदम अच्छे से रखें। ना ज़्यादा आपको उठा के रखना है, ना ज़्यादा करके, और टेबल से अपने दोनों हथेली को बिल्कुल टच करके नहीं रखना है, ठीक है। तो शुरू करते हैं दोस्तों।
लगभग दोस्तों अभी 1 मिनट से और ज़्यादा बचा है। देखिए दोस्तों, कलर अगर वो सॉरी अगर रॉन्ग वर्ड होगा तो इसका टाइम वो जो है कलर थोड़ा चेंज हो जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों जो करेक्ट वर्ड है तो 229 है, इसमें हमारी 6 मिस्टेक हुई हैं, ओके। और स्पीड जो आई है 46 की आई है, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरह की मेरी वीडियो के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और जल्दी मैं हिंदी की भी वीडियो लेके आऊँगा। धन्यवाद।